उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वाफियत से होंगे। वेबर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर से नादर बलोच गोट फार्म डेरा गाजी खान से। सबसे पहले सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक बहुत बहुत। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप दोस्तों को पूरे फार्म का विज़िट कराएंगे और कौन कौन सी नस्ल मेरे पास अवेलेबल होती है और कौन कौन सी नस्ल इस वक्त मेरे पास मौजूद है। पूरी मालूमात जानिए इस वीडियो में। अल्हम्दुलिल्लाह अपने पूरे फार्म का आप दोस्तों को विज़िट कराएंगे और कसीर तादाद में अभी हमारे पास जानवर खड़े हुए अल्हम्दुलिल्लाह न्यू फार्म के लिए और 2022 की कुर्बानी के लिए। चाहे आपको बकरे या मुंदरी अल्हम्दुलिल्लाह और मुंदरी भेड़ें और बकरियां हर नस्ल और हर वैरायटी आपको दिखाई जाएगी इस वीडियो में। आप वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो आप आएँ तक देखें, मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में, हमारे जानवर देखने में और अल्हम्दुलिल्लाह जानवर की प्राइस सुनने में मज़ा आएगा आप दोस्तों को। अभी आपको फ्रंट कैमरे से दिखा रहे हैं, बाकी आपको मैं ले चलता हूं बैक कैमरे की तरफ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर देनी है। अल्हम्दुलिल्लाह मालूमाती वीडियो होगी और नस्लों के मुताल्लिक़ भी आपको गाइड करूँगा और जो भी नस्ल आपको दिखाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह लाट पे लाट दिखाऊंगा और उनकी प्राइस वगैरह कीमत पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम आप सर्दियों में क्या चारा डालते हैं और कौन सी खुराक डालते हैं पूरी मालूमात होगी इस वीडियो में। आप वीडियो को लाइक करें और वीडियो मुकम्मल देखें ताकि आप दोस्तों को पूरी जानकारी हो सके। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही लंबा फार्म, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही बड़ा फार्म नादर बलोच गोट फार्म है जो हक सच पे मबनी है। यहाँ पे किसी किस्म का धोखा फ्रॉड नहीं होगा, जानवर में रद्द बदल नहीं होगा। जो चीज़ अल्लाह के फजल व करम से दिखाई जाएगी वो आप दोस्तों को मिलेगी इंतहाई मुनासिब दामों में। यहाँ पे आपको अल्हम्दुलिल्लाह न्यू फार्म के लिए आला नस्ल की बकरियाँ मिलेंगी और 2022 की कुर्बानी के लिए आपको आला क्वालिटी के बकरे और मुंदरे मिलेंगे मुनासिब दामों में। जानवर तो आपको हर जगह और हर मंडी पे मिलेंगे, यहाँ पे आपको रेट मकबूल मिलेगा, जानवर एक नंबर मिलेंगे और गारंटी शुदा चीज़ें मिलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे किसी किस्म का धोखा फराड नहीं होगा और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप भी मेरे फार्म का विज़िट करना चाहते हो तो मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर बलोच गोट फार्म है। यहाँ पे मैं आपको गुलाबी वाइट दिखा रहा हूँ मेल और फीमेल और इसके बाद आपको अबलग बीतल शेरा प्रेड नागरा वगैरह दिखाऊंगा और अल्हम्दुलिल्लाह आपको टॉपरी बकरियाँ दिखाएंगे मारखोर की क्रॉस जो टॉपरी बकरियाँ होती हैं वो भी आपको दिखाएंगे ब्लैक कलर में और ब्राउन कलर में ओरिजिनल जैसे कि मारखोर होता है ओरिजिनल मारखोर कलर में भी आपको दिखाएंगे। मेल फीमेल जितने भी दिखाऊंगा और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी कीमत प्राइस वगैरह पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। और इसी वीडियो में आपको मुंदरी भेड़ें भी दिखाऊंगा और अल्हम्दुलिल्लाह मुंदरे भी दिखाऊंगा और मुंदरे ब्रीडर वगैरह पूरे जानवर आप दोस्तों को दिखाने हैं आज इसी वीडियो में। अब आपको मैं ले चलता हूँ बैक कैमरे की तरफ, आप वीडियो को मुकम्मल देखें। मैं ले चलता हूँ आपको देखिए बैक कैमरे से। माशाल्लाह नंबर 1 पे वाइट गुलाबी जिसमें 10 मेल और 32 फीमेल। 32 में से 3 जानवर अबलग में है, 3 बकरियां अबलग में है और बाकी माशाल्लाह पाँव से लेकर सार की चोटी तक वाइट गुलाबी में। 10 मेल 2022 की कुर्बानी के लिए और 32 फीमेल न्यू फार्म के लिए। जिस दोस्त को चाहिए आप फार्म से रजू करें, नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। ज़रूर आप भी मौका पाएँ मेरे फार्म का विज़िट करें। यहाँ पे आपको रिस्पांस मिलेगा, अच्छे जानवर मिलेंगे मुनासिब दामों में। ज़रूर आप हमारे फार्म का विज़िट करें। मेरी आप दोस्त से बार बार यही रिक्वेस्ट होती है कि आप खुद आएँ, लाइव आके मेरा फार्म देखें, लाइव आके जानवर देखें। आप अपनी मर्ज़ी चॉइस करें, अपनी हैसियत के मुताबिक यहाँ से जानवर ख़रीदारी करें। अल्हम्दुलिल्लाह जानवर भी अच्छे मिलेंगे और इंतहाई मुनासिब दामों में मिलेंगे। आप ज़रूर अल्हम्दुलिल्लाह जो दोस्त आ सकते हैं मोस्ट वेलकम सो बिस्मिल्लाह। जो दोस्त मजबूर हैं दूसरी कंट्री में रह रहे हैं नहीं आज तो अल्हम्दुलिल्लाह आप परेशान ना हो। जहाँ भी बैठे हैं जहाँ भी खड़े हैं बैठे खड़े सिर्फ आप कॉल करें, आपके घर तक जानवर पहुँचाना हमारा काम है। चीज़ वो मिलेगी ऑनलाइन जो आप दोस्तों को दिखाई जाएगी। मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ कि हक सच पे मबनी है। यहाँ पे किसी किस्म का धोखा फराड नहीं होगा, जानवर में रद्द बदल नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह जो चीज़ दिखाई जाएगी वो मिलेगी मुनासिब दामों में। अब आपको इनकी एज भी शेयर करते हैं, वेट वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर देनी है। अगर मेरे चैनल से देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच गोट फार्म को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बासुलत आप दोस्तों मेरी वीडियो की रसाई होती रहे।
अगर आप हमारे पेज से देख रहे हैं नादर बलोच गोट फार्म से, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे पेज को भी फॉलो करें और एक शेयर करें अल्हम्दुलिल्लाह, और लाइक भी करें। हमारे हौसला अफजाई के लिए आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। और ये एज में माशाल्लाह जो फीमेल हैं, जो मेल हैं, उनकी एज भी बताऊंगा। और अब आपको मैं बताने जा रहा हूँ फीमेल की एज। ये 1 साल से लेकर 2 दांत तक हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त ब्रीड, खूबसूरत गोट्स माशाल्लाह VIP, और एक से बढ़कर एक। ये देखिए मोनी सिंगों में और ज़बरदस्त कानों के लेंथ, और अल्हम्दुलिल्लाह एक एक जानवर मैं आपको करके दिखाऊंगा। और जो 3 अबलग हैं वो अबलग भी आपको दिखाएंगे। चला फिरा के ये जानवर देखिए आप, बहुत ही भूखे खड़े हुए, दोपहर का टाइम है। अब हम इनको चारे पे ले जाएंगे, उसके बाद हम जो इनको खुराक है वो शाम को ही डालेंगे। और ये देखिए वापसी ले यार। और ये अबलग वाली देखिए माशाल्लाह, एक ये खड़ी हुई है, एक ये खड़ी हुई है माशाल्लाह, ये 2 दांत में है और ये भी खीरी है। और ये खड़ी हुई मक्खी चीनी में माशाल्लाह, ये अभी भी खीरी है। प्रिंट मक्खी चीना और होंठ गुलाबी ज़बरदस्त है माशाल्लाह। इसमें अक्सर बकरियां करारशुदा है जो प्रेगनेंट है, यानी कि महीने, सवा महीने, 2 महीने, 1.5 महीने, इसी तरह प्रेगनेंट और करारशुदा माशाल्लाह खूबसूरत हैं। और ये है 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे माशाल्लाह अनमोल। बकरों की प्राइस भी आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। और पहले आप जानवर देख के अल्हम्दुलिल्लाह चलाएं यार। और अबलग वाली ये पकड़े यार, ये अलग करके अबलग भी आपको दिखाएंगे। अबलग जो है पहले 3 दाने वो आपको अलग करके दिखाते हैं। ले यार अबलग। अब ये अबलग देखिए माशाल्लाह 2 माह की प्रेगनेंट है। और ये देखिए इसकी हेड लेंथ देखिए माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बकरी है, अनमोल बकरी है माशाल्लाह। हेल्दी जानवर है, सभी सेहतमंद है। और इसका हवाना दिखाएं ना, ये डबल थन्नू में होंगी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपको हवाने वगैरह भी दिखाऊंगा। और ये देखिए 2 माह हुए हैं और ये दांतों में अभी 2 दांत है, और दांतों में अभी खीरी 1.5 माह हुआ है। ये क्रॉस हुई है मक्खी चीने में माशाल्लाह, होंठ गुलाबी। और ये देखिए अभी खीरी है दांतों में। बड़ी बड़ी बकरियां, ये कुछ छोटी नहीं है। मैं ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ, ओरिजिनल चीज़ें। आप इन्हें मक्खी चीना भी कह सकते हैं, और इससे आप गुलाबी भी, यानी कि अबला गुलाबी भी कह सकते हैं। होंठ गुलाबी माशाल्लाह। और ये देखिए नीचे गुलाबी और ऊपर मक्खी चीने प्रिंट माशाल्लाह। ज़बरदस्त VIP बकरियां, मोटी ताज़ी सेहतमंद माशाल्लाह सभी जानवर हैं। ये देखिए। और ये तीसरे नंबर पे ये आ रही है। अभी ये दांतों में खीरी है, वाइट आँखें गुलाबी। और ये देखिए एज इनकी जो खीरी है माशाल्लाह 1 साल 13 माह और 1 साल कुछ दिन, और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह। और ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये देखिए चला फिर आगे आप दोस्तों को दिखा रहे हैं। नंबर 1 पे ये लाट है, नंबर दूसरा आपको दूसरा लाट दिखाएंगे, तीसरा, चौथा, इसी तरह। और एक से बढ़कर एक लाट दिखाएंगे, इसी तरह आपको लंबे लाट ही दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आपको प्रेग्नेंट बकरी मिलेगी, आपको इसी तरह पट्टे मिलेंगी, आपको अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों वाली बकरियां मिलेंगी मुनासिब दामों में। आप ज़रूर हमारे फार्म का विज़िट करें। मंडियों की निस्बत, दूसरे फार्मों की निस्बत यहाँ पे आपको काफ़ी मुनासिब रेट में जानवर मिलेंगे। और जो दोस्त भी आते हैं उनके आप अल्हम्दुलिल्लाह, जो दोस्त आपको मैसेज देते हैं उनकी आप बातें और मैसेज सुनते रहते हो अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे कैसे उनको इज़्ज़त मिलती है और कैसे जानवर मिलते हैं। आप अपनी मर्ज़ी चॉइस करें, अपनी हैसियत के मुताबिक यहाँ से जानवर परचेज़ करें। ये जो आपको फीमेल दिखाई जा रही है 1 साल से लेकर 2 दांत तक, जिसमें 32 दाने फीमेल हैं, फीमेल जिसमें 3 अबलग हैं और बाकी माशाल्लाह वाइट गुलाबी में इसी फेस में। ये देखिए, और एक से बढ़कर एक अल्हम्दुलिल्लाह। जो भी देखते आएंगे मज़ा आएगा आप दोस्तों को। ये देखिए माशाल्लाह। अब आप प्राइस सुने, जो फीमेल है 32 दाने, उनकी प्राइस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि 18,500 फी पार के हिसाब से। इतने बड़ी बकरियां आपको कहीं नहीं मिलेंगी। पूरा लाट 32 की 32, जिस दोस्त को चाहिए 18,500 फी पार के हिसाब और फी पुट्ठे के हिसाब से। अब आपको मैं दिखाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बकरे जो मेल हैं 2022 की कुर्बानी के लिए। और ये देखिए आप मंडियों पे चले जाएं, मैं आपको हकीकत कहूँगा कि ऐसी बकरियाँ आपको 30 से 32 हज़ार में भी कोई नहीं देगा। मेरा चैलेंज है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए ये 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे चाहिए यार। अब आपको बकरे दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह, और एक एक करके दिखाएंगे। आपको मज़ा आएगा आप दोस्तों को हमारी वीडियो देखने में। ये देखिए ये मेल हैं, नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, और ले आए यार, छोड़ दें इनको, और ले आए। और ये देखिए बड़े बड़े बकरे हैं। बकरों की जो एज है 10-10 माह एज है इनकी एज 10-10 माह है। इनका लाइफ वेट 30 से लेकर 32-35 kg इनका लाइफ वेट है माशाल्लाह। ये आगे हैं सभी बकरे माशाल्लाह खूबसूरत। इधर ले आए, चलाएं, हेलो। और ये देखिए माशाल्लाह
बड़े बड़े बकरे और ज़बरदस्त बकरे। अब आप इनकी प्राइस सुनने, इंतहाई मुनासिब दाम। ये देख रहे हो 10 दाने, 10 की प्राइस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और माशाल्लाह खूबसूरत वीआईपी ब्रीडर किस्म के बकरे हैं और बड़े बड़े बकरे, एज 10 महीने। प्राइस 26,000 फी पार के हिसाब से जो मेल हैं 26,000। मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ, आपको ऑफरें मिलती हैं आप दोस्तों को नादर बलोच गोट फार्म की तरफ से। आप ज़रूर हमारे फार्म का विज़िट करें, मौका पर अच्छे जानवर ख़रीदारी करें। पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। वीडियो लंबी हो जाएगी। अब आपको प्राइस भी शेयर किए, एज वगैरह भी बता दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और चारे में हम क्या खिला रहे हैं ये देखिए, हम दरख्त की टिंगियाँ वगैरह खिला रहे हैं, इन्हें बड़े शौक से खाते हैं। ये देखिए किकर भी खिला रहे हैं और ये देखिए माशाल्लाह। और ये दरख्त की टिंगियाँ वगैरह और नाश्ते के टाइम हम भूसा वगैरह भी देते हैं। अभी तो दोपहर का टाइम है, हमने सुबह डाला था, अब हम शाम को डालेंगे और कुछ देर हम चौराहे पे छोड़ देंगे बैर। और ये देखिए ये यहाँ पे अक्सर बकरे आ चुके हैं, बकरे भी देखिए माशाल्लाह। ओरिजिनल दिखा रहा हूँ, मसलन मैं आपको थोड़ा जूम में करके दिखाता हूँ तो ये देखिए, पर मैं ऐसा हर किसी नहीं करूँगा, मैं ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ। ज़बरदस्त माशाल्लाह वीआईपी और एक से बढ़कर एक। यहाँ पे आपको अंदाज़ा होगा कि मैं आपको जूम में करके दिखाऊँ तो मैं आपको ब्रीडर ये बकरे जो है ये आपको मैं कहूँ कि 1.5 साल के हैं या साल के आप मान जाएंगे, पर मैं ऐसा हर कैसे नहीं करूँगा। मैं ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ। अब आपको दिखाने जा रहा हूँ माशाल्लाह सबसे पहले मारखोर, जो माशाल्लाह मारखोर की करास टापरी बकरियाँ। और आप यहाँ पे दीदार करें मुंदरे के मास्टरमैन के पास किस तरह के मुंदरे होते हैं और किस क्वालिटी की मुंदरी भेड़ें होती हैं। यहाँ पे आपको अंदाज़ा होगा पकड़े रबनवाज। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का वहद जो गोट फार्म है जो अपने ज़ाती जानवर दिखाता है, अपने फार्म से ही दिखाता है। और ये देखिए माशाल्लाह ये भेड़ देखिए माशाल्लाह। इस चीज़ को आप देखिए, इसकी पहचान करें, ये ब्रीडर है माशाल्लाह। और इससे पीछे और भेड़े भी है, वो भी आपको दिखाता हूँ। और ये देखिए ये आज क्रॉस हुई है, ये तकरीबन महीना हुआ है ये क्रॉस हुई है, जो वाइट गुलाबी मुँह है ये देखिए माशाल्लाह। और ये चीज़ भी देखिए, छोड़ दें छोड़ दे, ये आज क्रॉस हो रही है इसी ब्रीडर से, छोटे ब्रीडर को भी। और ये देखिए दांतों में 2 और 4 दांत इसी तरह नई भेड़े हैं। और ये देखिए इन्हें पकड़े यार। और ये भी देखिए माशाल्लाह एक से बढ़कर एक पश्चिम हमने साफ़ करवाई है और साल में 2 मरतबा हम पश्चिम साफ़ करवाते हैं इन जानवरों की। और ये देखिए माशाल्लाह ये प्रेग्नेंट है तीनों ही, इसे छोड़ दें। और ये भी देखिए माशाल्लाह, इस चीज़ की आप पहचान करें। ऐसी नस्ल ऐसी क्वालिटी की भेड़ें आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेंगी मुनासिब दामों में। ये टोटल यहाँ पे जो मौजूद हैं, बाकी चराई पे गई हुई है, ये 5 फीमेल, 5 अदद फीमेल और एक ब्रीडर। ब्रीडर की जो प्राइस है वो 50,000। आप मंडी पर चले जाए ऐसा ब्रीडर आपको 90,000 में मिलेगा, सिर्फ 50,000। अब दांत दिखाएं इसके, अब दांत भी देखिए माशाल्लाह। ये देखिए 9 दांत हो रहा है, वेट देखिए आप खुद अंदाज़ा लगाएं। और जो ये फीमेल है एक आज क्रॉस हुई है, बाकी 2 2.5 महीने की प्रेग्नेंट है और वाइट गुलाबी में माशाल्लाह। कक्की बिल्ली मुंदरी भेड़ है माशाल्लाह खूबसूरत। और इनका वेट भी देखिए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। जो मुंदरी भेड़ हैं इनकी प्राइस है 28,000 फी पार के हिसाब से। रेट भी बताता आ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, वेट वगैरह पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं। और ये देखिए, और इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ जहाँ पे मारखोर माशाल्लाह एक खूबसूरत गोट्स वीआईपी गोट्स। अब भी यहाँ पे मैं आ चुका हूँ इस वाड़े में। ये जो हमारा वाड़ा बना हुआ है, ये आप देखें हमारा सेटअप जो बना हुआ है, यहाँ पे टापरी बकरी है। अलग अलग जानवरों को रखते हैं, गुलाबी अलग, टापरी अलग, प्रेग्नेंट अलग, बच्चों वाली अलग। और इसी तरह जो भी नस्ल है वो अलग अलग, एक एक नस्ल का सेट अलग अलग हम रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में आपको जानवर मिलेंगे इंतहाई मुनासिब दामों में। डेरा नादर बलोच गोट फार्म हक सच पे मबनी है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आपको इसी तरह लंबे लाट मिलेंगे मुनासिब दामों में। आप ना इधर उधर घूमें ना फिरें ना, अल्हम्दुलिल्लाह आप मंडियों पे चले जाएंगे तो आपको 2 2 4 4 इसी तरह जानवर मिलेंगे। और रेट भी आपसे जो मांगेंगे तो आपकी सोच भी नहीं काम करेगी। यहाँ पे आपसे रेट भी मुनासिब होगा अल्हम्दुलिल्लाह, जानवर भी आप दोस्तों को अच्छे मिलेंगे। ये जो मारखोर आपको दिखा रहा हूँ बच्चों वाली भी हैं और प्रेग्नेंट भी हैं और कुछ नई करास भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मारखोर ओरिजिनल देखे ब्रीडर माशाल्लाह। इस चीज़ से आप पहाड़ों पे यानी कि लोग ज़्यादातर जो हमसे ख़रीदारी करते हैं वो पहाड़ों के ऊपर
इन्हीं मालखोर का इस्तेमाल करके ओरिजिनल मालखोर का वो शिकार करते हैं। इन्हें इस्तेमाल करके पहाड़ों पे तो ओरिजिनल मालखोर का वो शिकार करते हैं, इन्हीं की वजह से। ले चलाएं आप अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चों की निस्बत भी ज़बरदस्त हैं, ये 2-2 3-3 बच्चे देती हैं और इतने नहायत शरीफ जानवर है, ये आपकी सोच भी नहीं काम करेगी और माशाल्लाह ज़बरदस्त है। और ये रिज़्क़ रखना सवाब भी है, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना, पालना, देखना, सामना सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। शौक़ इस तरह का अपना है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बिजनेस है, मुनाफा बख्श कारोबार है, सवाब भी है, सुन्नत भी है। इस काम को आप शौक़ से तरजीह दे अल्हम्दुलिल्लाह। आपको टैडी मिलेगी, आपको अल्हम्दुलिल्लाह गुलाबी, वाइट, बर्बरी वगैरह बर्रे में अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेगी। और ये देखिए, और ये बर्बरी में देखिए, सिर्फ सैंपल पे के तौर पे आप देखिए। और ये देखिए वाइट गुलाबी टैडे में माशाल्लाह। और आगे भी और आपको जानवर दिखाने, जानवर आपकी सोच से भी ज़्यादा आपको नादर बलोच गोड फार्म पे मिलेंगे। और बच्चे देखिए माशाल्लाह कितने ज़ाहिन बच्चे होते हैं इनके। एक तो ये ज़बान फरोश जानवर होता है, आप जहाँ जो भी ज़बान इस्तेमाल करेंगे ये वही आपकी ज़बान समझेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही समझदार जानवर और ज़हीनदार जानवर है। ये देखिए माशाल्लाह शेरा प्रिंट में बच्चा माशाल्लाह। और ये ब्लैक मारखोर में। अब ये देखिए माशाल्लाह, अब इनकी मौज मस्तियाँ देखिए माशाल्लाह। इसे कहते हैं मारखोर। देखिए इतनी बड़ी दीवार है फिर भी छलांग लगा देंगे, ये देख रहे हो माशाल्लाह। बहुत ही एक चालाक और ज़हीनदार बच्चे माशाल्लाह। ख़ास तौर ये टापरी करा, ये जो मारखोर की क्रॉस टापरी बकरी है, ये चीज़ देखिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब आपके साथ मैं प्राइस भी शेयर करूंगा। साल में 2 सुए देती है और 2-2 3-3 बच्चे देती है अल्हम्दुलिल्लाह। लोग हमसे जो परचेज़ करते हैं ज़्यादातर, वो मैंने आपको पहले भी कहा है कि मारखोर के शिकार करने में इनको इस्तेमाल करते हैं। मारखोर जब ये पहाड़ों पे चढ़ जाती हैं तो मारखोर इनका आसरा और इनके पास वो भी चारा वगैरह खाते हैं, इन्हीं के साथ वो भी आ जाते हैं। फिर आसानी के साथ वो इनका शिकार, मारखोर का शिकार करते हैं। और इंतहाई मुनासिब दाम होंगे। और 2 सुई हुई है जिसमें 2-2 बच्चे हैं जिसके, और एक ब्लैक के 2 बच्चे, दोनों ही मेल हैं। मेल दिखाएं यार, दोनों बच्चे दिखाएं। ये देखिए माशाल्लाह, बच्चा एक ब्लैक शेरा प्रिंट में और दूसरा माशाल्लाह ब्लैक टापरा में। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह ज़बान फरोश ये जानवर है। और इनकी माँ भी आपको मैं दिखाऊंगा, ये खड़ी हुई है इनकी माँ। और ये बकरी माशाल्लाह अभी दूध पी रहे हैं 24 घंटे। दूध के लिहाज से माशाल्लाह ज़बरदस्त गोट्स है ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह शेरा प्रिंट में, ब्लैक में और माशाल्लाह ओरिजिनल मालखोर कलर में। ये देखिए ओरिजिनल मालखोर कलर में जिस तरह की ये खड़ी हुई है। इनकी आप सेंग वगैरह ना देखें, बहुत ही इंतहाई शरीफ जानवर है ये। ना ही लड़ते हैं ना ही एक दूसरे को डांटते हैं। और ये कतार बना के चलती है और एक आगे चलते हैं उसके पीछे पूरा रेवट पूरा लाट आता है। ये देखिए माशाल्लाह। अब आपके साथ मैं इनकी प्राइस शेयर कर रहा हूँ। एक ब्रीडर और अल्हम्दुलिल्लाह बाकी 28 फीमेल, 28 में से दो बच्चों वाली है। और बाकी जितने भी हैं वो प्रेगनेंट, 2 माह 1.5 माह और नाई क्रास ढुकी हुई तैयार इसी तरह है। दांतों में भी नाई है। और ये देखिए माशाल्लाह जिस तरह की ये ढुकी हुई है शेरा प्रिंट में, ये देखिए 3 माह की है। और इसी तरह आगे पीछे प्रेगनेंट है। और ब्रीडर भी आप दोस्तों की आंखों के सामने खड़ा हुआ। जिस दोस्त को पूरा सेट चाहिए, इंतहाई मुनासिब दाम कि 26,000 फ़ी पार के हिसाब से ब्रीडर से 26,000 फ़ी पुठे के हिसाब से ब्रीडर के दांत दिखाए। और ये देखिए इसके मैं आपको दांत दिखाता हूँ। 4 है दांतों में अभी माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ है और ख़ूबसूरत माशाल्लाह। देखना भी सवाब, पालना भी सवाब, रखना भी सवाब, सुन्नत नबवी है। इस काम को तरजीह दे अल्हम्दुलिल्लाह। आप जहाँ पे भी रखेंगे ये वहाँ पे पालेंगी, जो चीज़ आप डालेंगे वो खाएंगी, इसमें ना कोई नखरा है। और अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादातर पहाड़ों में पलती है, पहाड़ों की शहज़ादी हैं। अब आपको तीसरा लाट दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आप वीडियो को मुकम्मल देखें और ज़्यादातर लाइक करें। अब ये देखिए माशाल्लाह बकरे 2022 की कुर्बानी के लिए शेरा प्रिंट, अबलग, बेतल, नागरा, ज़बरदस्त प्रिंटों में खूबसूरत बनने वाले और माशाल्लाह वेट बढ़ाने वाले बकरे। चलाएं यार।
और ये भी आपको चला फिरा के एक एक जानवर करके दिखाएंगे। अब ये छेड़ पे जाएंगी वो भी आपको दिखाएंगे। और ये देखिए कैसे कतार बना के चलती है और कैसे जाएंगी और चारे में क्या खाती है। अल्हम्दुलिल्लाह सब चारा जो भी आप इनको डालेंगे ये वो खाएंगी, बड़े शौक से ही खाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। रेट मुनासिब बताया आप दोस्तों को, पूरा लाट जिस दोस्त को चाहिए इंतहाई मुनासिब दाम बताए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ब्रीडर सेमत चीज़ें आप दोस्तों की आंखों के सामने हर बंदा आपको दिखाएगा, पर जो रेट आपको नादर बलोच गोट फार्म की तरफ से बताया जा रहा है वो इंतहाई मुनासिब है। एक दो जानवर ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहे हैं, ओरिजिनल चीज़ें दिखा रहे हैं। चलाएं यार इनको। अब आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ माशाल्लाह बकरे 2022 की कुर्बानी वाले शेरा प्रिंट, फौजी कलर, नागरा, बीतल, ज़बरदस्त प्रिंटों के लिहाज से प्राइस इंतहाई मुनासिब होगी। ये देखिए प्रिंटों के लिहाज से माशाल्लाह बहुत ही एक प्यारे माशाल्लाह ज़बरदस्त बनने वाले और वेट बढ़ाने वाले। ये देखिए मोटे ताज़े सेहतमंद जानवर, इनकी प्राइस आप दोस्तों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। जिस दोस्त को पूरा सेट चाहिए 30 बकरों का, पूरा लाट 30 बकरे हैं और 30 का 30 जिस दोस्त को चाहिए इंतहाई मुनासिब दाम 20,000 फी पार के हिसाब से। एज 9 से 9.5 महीने, एज इनकी 9 से 9.5 महीने और प्राइस 20,000। इंशाल्लाह जो दोस्त पूरा सेट उठाएगा मजीद भी डिस्काउंट हो जाएगा। वैसे मेरे रेट जो होते हैं वो माकूल और इंतहाई मुनासिब होते हैं। प्रिंटों के लिहाज से देखिए मज़ा आएगा आप दोस्तों को इस तरह के जानवर देखने में। और ये इतने माशाल्लाह ज़बरदस्त हैं कि जो चीज़ आप डालेंगे वो खाएंगे और जहाँ पे भी आप रखेंगे वहाँ पे पलेंगी। ये सर्दी भी बर्दाश्त करते हैं, गर्मी भी बर्दाश्त करते हैं। और ये देखिए काफ़ी दूरी पे खड़ा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपको चला फिर आगे दिखा रहा हूँ। ये देखिए ज़बरदस्त, और आपको आगे और भी दिखाने अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैंने आपको पहले भी कहा है कि वहद गोट फार्म है पाकिस्तान का जो अपने जानवर अपने ज़ाती अपने फार्म से दिखाता है, ना आपको इधर उधर घुमाएंगे ना फिर आएंगे। और ये बीतल देखिए माशाल्लाह बगैर सिंग में मोना अनमोल माशाल्लाह तोहफे है, तोहफे आप दोस्तों को 2022 की कुर्बानी के लिए आज आप दोस्तों को मिल रहे हैं 20,000 फी पार के हिसाब से। मसलन तो आप इनको 8-9 महीने रखें, आपका ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा आएगा 8 से 9 हज़ार का आएगा। 30,000 में ये आपको यानी कि पार जाएगा। कुर्बानी तक आपका खर्चा आएगा इनके ऊपर 30,000 का फी जानवर पहुँचेगा। तो आगे खुल्लम गुलाब 70-80 हज़ार का ये बकरा सेल कर सकते हैं। नॉर्मल से नॉर्मल बकरा बनेगा 60,000 में। मुनाफा बख्श बिजनेस है, अच्छा बिजनेस है, आप इस काम को तरजीह दें अल्हम्दुलिल्लाह। फार्म बनाए अल्हम्दुलिल्लाह, ये नस्ल ऐसी नस्ल है जहाँ पे भी आप रखेंगे वहाँ पे पलेंगे। और ये फार्म देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अभी टापरी बकरियाँ चली गई हैं छेड़ पे, तो ये देखिए माशाल्लाह वैट भी खड़ी हैं, इनको भी हमारे लड़के लेके जाएंगे। और भेड़ें भी खड़ी हुई हैं। अब आपको ये दिखा रहे हैं ये मेल माशाल्लाह बकरे हैं, ये भी 2022 की कुर्बानी के लिए खूबसूरत बकरे हैं। इनकी जो एज है 8 से 8.5 महीने है। ये जो लाट कटा हुआ है 25 बकरों का, इनकी एज 8 से 8.5 महीने। इनकी प्राइस है 18,500 फी पार के हिसाब से। जिस दोस्त को पूरा लाट चाहिए जो पहले दिखाया था 20,000 फी पार के हिसाब से, अब इनकी प्राइस है। ये एज में थोड़ा छोटे हैं जिसकी वजह से इनकी प्राइस थोड़ा कम है। और वैसे सेहतमंद है माशाल्लाह, ऐब नुक़्स से पाक है, किसी किस्म का कोई ऐब दाग नहीं है। 18,500 फी पार के हिसाब से इनका लाइफ वेट 28, 30, 32 इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह इनका वेट है। और ये देखिए माशाल्लाह बड़े बड़े बकरे और ख़ूबसूरत ओरिजिनल कामोरा में, ब्लैक कामोरा ओरिजिनल कामोरा में। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ है। इधर ले आए यार। मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी वीडियो, हमारे जानवर और हमारी बातें आप दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। और मेरी वीडियो आप दोस्तों को अच्छी लगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल नादर बलोच गोट फार्म को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासूरत आप दोस्तों को मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। प्राइस आप दोस्तों के साथ शेयर किया 18,500 फी पार के हिसाब से। टोटल ये 25 दाने, वेट 28, 30, 32, 35 kg तक। और इस वक्त आप दोस्तों इजाज़त चाहेंगे इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी। ये देखिए सभी जानवर हमारे छेड़ पे जा रहे हैं
और इस वक्त मैं आप दोस्तों से इजाज़त चाहूँगा। इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी तो जल्द अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ हूँगा। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर बलोच, गॉड फाम।